मर्जी अपने मन की आवाज या शक्ति को कैसे मजबूत करें, बाहर के शोर को कैसे कम करें? भगवान के नाम जप से। जब हम अंदर ही अंदर खूब नाम जप सुनते हैं तो हमारे अंदर दिव्य सामर्थ्य अध्यात्म की जागृत होती है, तो हम मन को रोक सकते हैं। हम श्रवणेंद्रिय से सुनते हुए भी नहीं सुनते, नेत्रेंद्रिय से देखते हुए भी नहीं देखते। शाम भगवान में चित्त वृत्ति लग गई तो ठीक हो गया। बिना अध्यात्म बल के मन को रोक पाना बहुत कठिन है।